अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप हमने अपना जो पीएसए और एसएसए का रिटर्न टेस्ट था वो क्लियर कर लिया होगा। आज जो वीडियो बनाने का टॉपिक है वो है आपका टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट बहुत ज़्यादा लड़के इस चीज़ में कन्फ्यूजन है कि टाइपिंग टेस्ट है क्या चीज़, टाइपिंग टेस्ट को हमने कैसे क्लियर करना है। तो ये कोई इतना बड़ा पहाड़ नहीं है जो आपने इतना बड़ा पहाड़ इसको बनाया हुआ है। ये बेसिक सी एक चीज़ है, आपकी टाइपिंग है, उस पर प्रैक्टिस करें, उसको अच्छे तरीके से तैयार करें। आप लोग अपने आप को इस काबिल बनाएं कि आप टाइपिंग टेस्ट में पास हो सकें। सेकंड एक और चीज़ कि जिन लोगों को अभी तक अपना रिज़ल्ट नहीं मिला तो वो फेसबुक के ऑफिशियल पेज डीपीओ, एसएचओ या आरपीओ के ऑफिशियल जो फेसबुक पेजेस हैं उनसे आपका रिज़ल्ट जो है आपको मिल जाएगा। सेकंड, आपके जो टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं उसका शेड्यूल 20, 21, 23 और 24 तारीख का जारी किया गया है। कुछ ज़िला में आपके टेस्ट 20 तारीख को हैं, कुछ ज़िला में आपके टेस्ट जो हैं वो 21 तारीख को हैं और कुछ के आपके जो टेस्ट हैं वो 22 और 23 तारीख को हैं। लाहौर में आप 3 दिन टेस्ट हैं, 20, 21 और 22 तारीख को। उसके बाद इस तरह अलग अलग आरपीओ या जहाँ पे आपके रिटन टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं वो अलग अलग डेट को हैं। उसके अलावा एक और चीज़ कि क्या हमने दोनों टेस्ट पास करने हैं या एक टेस्ट पास करना है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने दोनों टेस्ट पास करने हैं। लास्ट दफ़ा भी यही कन्फ्यूजन थी और इस दफ़ा भी आप लोगों को यही चीज़ कन्फ्यूज कर रही है कि हमने एक टेस्ट पास करना है या दोनों पास करने हैं। तो आपने उर्दू और इंग्लिश अपने दोनों टाइपिंग टेस्ट जो हैं वो क्लियर करने हैं और वो हर सूरत आपने क्लियर करने हैं। आपने अगर मेरिट लिस्ट में आना है, सबसे पहले आपका उर्दू टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा जो आपका 5 मिनट जिसकी ड्यूरेशन यानी कि दौरानिया होगा, वो आपने क्लियर करना है 25 वर्ड पर मिनट्स के लिहाज से। सेकंड, आपका जो टेस्ट होगा वहीं पे फ़ौरन इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा और उसमें आपकी स्पीड जो होनी चाहिए वो 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। आप अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।